अस्सलाम वालेकुम। लाहौर का मौसम कुछ इस तरह से है कि दिन में उठो तो ऐसा लगता है हम कश्मीर में बैठे हुए हैं। दोपहर होते साथ ही ऐसा लगता है कि भाई डायरेक्ट दुबई पहुंच गए हम। खैर 40 मिनट्स की ड्राइव के बाद आपके भाई ने एक राइड उतारी। उसके बाद आपके भाई की नज़र अपने लंच पे पड़ी, सोचा इसको खाया जाए। भाई साहब इसको जब खोला तो इतने मज़े के सैंडविच थे और साथ में फ़्राइज़ थे। फ़्राइज़ थोड़े से सौगी हो गए हुए थे लेकिन मज़े के थे। आपके भाई ने एक सैंडविच खाया और निकल गया फिर राइड पे। राइड करने के बाद आपके भाई जिस सोसाइटी में गया था उस सोसाइटी में मस्जिद थी और मस्जिद बहुत प्यारी लग रही थी। सोचा आपका भाई यहाँ पे नमाज़ पढ़े असर की। आपके भाई ने असर की नमाज़ पढ़ी और उसके बाद जब बाहर आया तो बाहर बारिश स्टार्ट हो चुकी हुई थी। तो आपके भाई का मूड चेंज हुआ और आपका भाई घर को निकला। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।